नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंदू कलश न्यूज, खबर गांव की। गांव की खबरों में बने रहने के लिए हिंदू कलश न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। संपदा से भरपूर उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला अब दुनिया के पटल पर आने वाला है, जहां पहाड़ी में हजारों टन सोने का बड़ा भंडार मिला है। इस बात की पुष्टि भूतत्व एवं खनिकर्म निदेशालय ने कर दी है। बता दें कि जिले दो जगह सोने के अयस्क मिले हैं। जनपद में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को सोन पहाड़ी में 2943.25 टन और हरदी क्षेत्र में 646.15 किलोग्राम सोने का भंडार मिला है। बताया जा रहा है कि जिले के अन्य स्थानों पर लौह, पोटाश, आयरन, सिलिमेनाइट, एंडलोसाइट भी मिले हैं, जिसके बाद निदेशक रोशन जैकब ने मुख्य खनिजों की नीलामी के आदेश जारी कर दिए। नीलामी प्रक्रिया ई टेंडरिंग के जरिए होगी, लेकिन इससे पहले खनिज स्थलों की जियो टैगिंग के लिए 7 सदस्यीय टीम गठित कर दी गई है, जिसकी रिपोर्ट 22 फरवरी तक लखनऊ को सौंपी जाएगी। इसके बाद राज्य को जिम्मेदारी सौंपते हुए ई निविदा जारी करने का निर्देश दे सकती है। ई निविदा को हरी झंडी मिलने के बाद खनन की अनुमति मिलेगी, जिसके बाद ब्लॉकों की नीलामी की प्रक्रिया योगी सरकार द्वारा की जाएगी। 15 साल पहले जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम ने अध्ययन करके सोनभद्र की धरा के गर्भ में बड़े स्वर्ण भंडार होने का दावा किया था। भारत सरकार की एजेंसी जीएसआई और उत्तर प्रदेश की एजेंसी भूतत्व एवं खनिकर्म विभाग की जो मिनरल एक्सप्लोरेशन टीम ने इन धातु खनिजों के रिजर्व का पता लगाया है। जैसे सोन पहाड़ी में जीएसआई ने काम किया, हरदी में हमारे विभाग के राज्य सरकार के विभाग ने काम किया है, और इन सब के भारत सरकार की मंशा और राज्य सरकार की मंशा है कि इनको इन रिजर्व को लीज करने के लिए पट्टे पे देने की संभावना पे विचार कर रही है। तो ये सर्वे हो रहा है कि इसको खसरा मैप पे प्लांट करके और इसमें फॉरेस्ट की पोजीशन देखते हुए इसको लीज पे देने के लिए वो किया जाए। तो किसकी जगह पे है ये सोने के मुख्य भंडार? सोने के भंडार एक गुरमुरा से 8 किलोमीटर पश्चिम दिशा में एक सोन पहाड़ी है जो पनारी उसमें ग्राम पंचायत में आता है, और एक हरदी गांव है, पररच गांव में हरदी है कहलाता है। यहाँ पे 2 जगह सोने की रिजर्व मिले हैं। ठीक है, तो सर ये जो ये प्रक्रिया हो रही है सर, इसमें कितना सोना है और क्या इसका वैल्यू है, क्या लग रहा है इसमें? देखिए, जो यहाँ पे सोन पहाड़ी में है करीब 2600-2700 मिलियन टन इसका रिजर्व आंका है भारत सरकार की जीएसआई ने, और जो हरदी फील्ड है यहाँ पे हमारे विभाग ने करीब 650 मिलियन टन का रिजर्व आंका है। सर ये कब तक माइनिंग होगी इसकी और कब इसकी प्रक्रिया होनी है? इसी के लिए सर्वे हो रहा है कि इसको फॉरेस्ट की पोजीशन देखते हुए कि कितना फॉरेस्ट एरिया है, कितना रेवेन्यू लैंड है, इसको देखते हुए जब रिपोर्ट जाएगी तो उसको फिर सरकार भारत सरकार से विचार करके इसको जो भी करंट प्रोसेस होगा पट्टा देने के ई टेंडर प्रोसेस के माध्यम से करेगी। आपको बता दें कि टीम ने 8 साल पहले ही जमीन के अंदर सोना होने की पुष्टि कर दी थी। अब यूपी सरकार ने भी तेजी दिखाते हुए सोने को बेचने के लिए ई नीलामी प्रक्रिया शुरू कर दी। अध्ययन करके सोनभद्र में सोना होने के बारे में टीम ने बताया था, और इस बात की पुष्टि भी 2012 में कर दी थी। टीम ने बताया था कि सोनभद्र की पहाड़ियों में सोना मौजूद है। जीएसआई के अनुसार महूली में 2943.26 टन और सोन पहाड़ी में 646.15 किलोग्राम सोने का भंडार मिला है।